क्या आप जानते हैं कि किस जानवर का जहर दुनिया में सबसे महंगा मिलता है? चलिए जानते हैं। दोस्तों, वो जहर बिच्छू का होता है, जो कि दुनिया के सबसे महंगे तरल पदार्थों में से एक है, जिसकी 1 गैलन की कीमत यानी प्राइस की बात करें तो लगभग $39 मिलियन होता है, करीब 76 करोड़ भारतीय रुपए। इस जहर को इजिप्ट के 25 वर्षीय मोहम्मद हमदी बोस्ता बेचते हैं, जिसके 1 ग्राम जहर के बदले मोहम्मद हमदी बोस्ता को करीब 7 लाख रुपए मिलते हैं। बिच्छू के जहर के बारे में ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।